हेलो दोस्तों, ये है बजाज मैक्सिम ऑटो रिक्शा। इसका जो है जो टाइमिंग चेन है उसके मतलब गाड़ी में आवाज़ आ रहा है कच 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 वैसा टाइमिंग चेन की वजह से। तो फ़ोन में देख रहे हैं कि क्या हुआ है। अगर सेटिंग में काम हो गया तो हो गया, नहीं तो टाइमिंग चेन डालना पड़ेगा इसको। फिर वो कलर आउटर है क्या? वो क्या अलग है? कलर आउटर फिर वो आवाज आ रही तो कपड़ा जो बोलो तो कहाँ गए? पिल्ले को बोला तो
सक्सेस नहीं हुआ लॉक सिस्टम खोलना पड़ता और चेक करना पड़ता ठंडा चेन का आवाज है इसका चैन का आवाज़ है। कमिंग चेन वगैरह डालना पड़ता